हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि मैं एडिटिंग का कुछ कोर्स कर रहा हूँ अपने यूट्यूब के लिए। तो अभी मैं बैठे-बैठे कुछ एडिटिंग कर रहा था, तो एक नेचर का बहुत ही अच्छा वीडियो मैंने एडिट किया है। तो कि मैं सोचा कि चलिए एक एडिटिंग वीडियो आपके साथ शेयर करते हैं। आप लोग देखिए और कमेंट करिए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो आप देख सक रहे हो कि मैं कैसे जल्दी-जल्दी एडिटिंग कर रहा हूँ, ताकि आप लोग भी जल्दी से वीडियो देख सकें। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ अपना फिनिश करता हूँ स्टार्टिंग फिनिश करता हूँ अपना एडिटिंग।